हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। अगर आप भी यूज़ करते हैं ओप्पो F31 5G या ओप्पो F31 प्रो प्लस फ़ोन है तो उसमें आपके फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है, वॉल्यूम प्रॉब्लम है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सही करना है इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहला काम होगा गाइस, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आना है। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पे हल्का सा नीचे देखना है, साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे मीडिया का साउंड आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे आने पे अगर आपके फ़ोन में रियल साउंड टेक्नोलॉजी है, जिनके भी फ़ोन में होगा, वो लोग यहाँ पे स्मार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, बस इतना काम आप लोगों को करना है और बैक आ जाना है। अब क्या करना है, सभी लोगों को सबसे ऊपर आना है सर्च बार में। ऊपर सबसे सर्च बार दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना और लिखना है मोनो, MONO। मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, मोनो ऑडियो पे क्लिक करेंगे। मोनो ऑडियो का ऑप्शन बंद होगा तो इसको आप ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद आपको नीचे ऑडियो बैलेंस मिलता है, इसको आप लेफ़्ट साइड करेंगे, राइट साइड करेंगे या सेंटर में करेंगे। आप कोई अपने फ़ोन में म्यूजिक चला के चेक कर लीजिए, लेफ़्ट में करने पे, राइट में या सेंटर में, कहाँ पे करने पे आपके फ़ोन में बढ़िया बेटर साउंड मिल रहा है, वहीं पे करके इसको छोड़ देंगे, साउंड प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी।